हाय एवरीवन, मैं डॉक्टर इकबालजीत। दोस्तों अज आप गल करनी हाँ पुराना नज़ला जुकाम छिक्कां इनू परमानेंटली नैचुरल तरीके दे नाल बिना किसी साइड इफैक्ट तो अते असी लंबे टाइम लई ठीक भी रहीए उन्होंने किद्दां असी ठीक कर सकते हैं। सो दोस्तों कल्ला नज़ला जुकाम छिक्कां ही नहीं, फूड अलर्जी, स्किन अलर्जी, एजमा, साह दमा इनू परमानेंटली ठीक किया जा सकता। सो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं नज़ला जुकाम छिक्कां दा जिहड़ा परमानेंटली इलाज आ वो किद्दां हो सकदा। दोस्तों नज़ला जुकाम छिक्कां बहुत वारी जिहड़ी प्रॉब्लम आ सीजनली हुंदी आ, कॉमन हुंदी आ, साल च 2-4 वार आउंदी आ, 2-4 दिन मैडिसन लैण नाल ठीक हो जाती है। बट बहुत बार ये बहुत लोग इदां दे ने जिहड़े बहुत सालों तो ये बीमारी नाल सफ़र कर रहे हैं अते उन्हां नूं बहुत ही ज़्यादा एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामाइन मैडिसन की लोड़ पैंदी आ ते बहुत ज़्यादा परहेज रखना पैंदा है। सो दोस्तों आपां पिछले 4 साल तो अप्रॉक्सीमेट 4500 मरीज परमानेंटली ठीक कर चुके हैं, जिहदे च पुराना नज़ला जुकाम छिक्कां, एजमा जानी साह दमा, फूड अलर्जी जिहदे विच ऑल फूड उहदी अलर्जी अते स्किन अलर्जी। सो दोस्तों अज आप गल करनी है SN कोल्ड आई 7 डेज़ किट ते 28 डेज़ किट ये बारे। सो दोस्तों ये जिहड़ा प्रोसीजर है वो बारे आप समझना वा। ये प्रोसीजर बिल्कुल नवा वा, बिल्कुल यूनीक है तो वड्डी गल नैचुरल आ, इहदा कोई साइड इफैक्ट नहीं होगा तो जिहड़ा इलाज होगा वो परमानेंटली होगा। और दोस्तों उस तो भी वड्डी गल इहदे नाल तुसीं ठंडा पानी, आइसक्रीम, दुध, दही, लस्सी ये ज़्यादा लेना है। ਇਹਦਾ एक बहुत बड़ा कारण भी आ भी क्यों लेना है। फिर 5 महीने तो बाद ਜਿਹੜੇ ਦਾ रिजल्ट आऊगा वो बहुत ही वधिया आऊगा तो तुसी लंबे टाइम ਲਈ ठीक रहोगे। सो दोस्तों ਇਹਦਾ समझते हैं भी प्रोसीजर की है। एक तो हैगी 7 डेज़ किट, एक हैगी 28 डेज़ किट। सो दोस्तों जे तो तुहानूं प्रॉब्लम हैगी आ कदे कदे वाली जानी छेती हो जाता है, बट कदे कदे हुंदा जल्दी हुंदा जानी महीने दे विच 4-5 बार हुंदा। ये जिहड़ी 7 डेज़ किट आ ये 1 वीक की दवाई आ जिहड़ी 700 रुपए की आ और सिर्फ 4 वीक लैनी आ आपां। 4 वीक दे विच आ जिहड़ी प्रॉब्लम चाहे 10 साल की आ चाहे 20 साल की आ, इन्ना वधिया रिजल्ट तुहानूं अज तक भी नहीं आया होना जिन्ना 28 डेज़ दे विच ही तुहानूं मिलूगा। और दूसरी ये हैगी 28 डेज़ किट। दोस्तों इहदा जिहड़ा कोर्स हुंदा वो हुंदा वा 5 महीनों का। इहदे विच कॉमन कोल्ड, साइनोसाइट्स जिन्हों साइनस कहने आ, राइनाइट्स, पॉलीपस, हे फीवर जानी बहुत सालों तो डेली मैडिसन लै रहे हैं, बहुत ज़्यादा परहेज रख रहे हैं तो प्रॉब्लम रोज़ वांगू आउंदी आ। सो उत्थे इहदा जिहड़ा कोर्स आ वो हैगा 5 महीने का। दोस्तों पहलां जिहड़ी मैडिसन आ पहले महीने की 2800 रुपए की हुंदी आ, 1 वीक की 700 रुपए की, तो फिर हर महीने 1400 रुपए। और दोस्तों 8400 रुपए दे विच असीं ये जिहड़ी बीमारी चाहे 10 साल तो आ चाहे 20 साल तो आ इहनूं असीं परमानेंटली ठीक कर सकते हैं। और दोस्तों एक होर एक वड्डा पॉइंट ये आ कि इहदे नाल असीं ठंडा पानी, आइसक्रीम, दुध, दही, लस्सी ज़्यादा लेना है। क्यों लेना इहदे बारे भी थोड़ा जिहा देख लैंदे आ। मन लो कोई भी डॉक्टर मरीज़ नूं दवाई दिंदा है नज़ला जुकाम छिक्कां दी जां एजमा साह दमा दी और 5 महीनों दे विच मरीज़ पूरा परहेज रखता है। और दोस्तों 5 महीनों तो बाद की होगा, 5 महीनों के विच मरीज़ अद्धा दवाई नाल ठीक हो जाता, अद्धा परहेज नाल। तो 5 महीनों तो बाद जो पेशेंट कोई भी चीज़ खानी शुरू करता है तो पेशेंट की जिहड़ी कंडीशन है उत्थे फिर आ जाती है, क्योंकि उसकी बॉडी यूज टू नहीं है, उन्हें एक्सैप्ट नहीं करना, उन्हें फिर बीमार हो जाना और फिर उन्हें डॉक्टर चेंज कर देना और अगले डॉक्टर ने भी परहेज ही दसना, उन्हें तीजे डॉक्टर को चले जाना। बट दोस्तों असी पिछले 4 साल तो जिन्ने भी मरीज ठीक किए वो परमानेंटली ठीक ने। इसका कारण की आ, क्योंकि जदों पहली गल तो जे मैडिसन दे विच दम है तो परहेज रखने की लोड़ नहीं। दूजी गल जो 5 महीनों के विच दवाई मरीज खाता है तो कोई परहेज नहीं रखता, जानी ठंडा पानी, आइसक्रीम, दुध, दही, लस्सी ज़्यादा लैंदा है, उहदे नाल बॉडी की जिहड़ी इम्यूनिटी आ वो स्ट्रोंग हो जाती है और बॉडी यूज टू हो जाती है तो इन्हां चीज़ों को अडैप्ट कर लैंदी है। साडी बॉडी का डिज़ाइन ही इदां होई आ कि हर चीज़ को अडैप्ट कर लैंदी है। और दोस्तों 5 महीनों तो बाद कोई भी चीज़ खाऊगा पेशेंट तो वो बीमार नहीं होगा या कंपैरेटिवली बहुत घट बीमार होगा। और दोस्तों इत्थे आपां एक चीज़ जरूर समझनी आ कि ये जिहड़ी मैडिसन नैचुरल आ इहदा कोई साइड इफैक्ट नहीं है, बट उहदे नाल एक होर चीज़ जुड़ी हुई है कि जिहड़ा इहदा इफैक्ट आ वो बहुत हौली हौली होगा। ये नहीं है कि तुहानूं सुबह तक ठीक कर दूँ, तुहानूं 5 दिनां च जड़ चक दूँ, तुहानूं 10 दिनां ठीक कर दूँ, बिल्कुल नहीं है। जदों तुसीं दवाई लैनी शुरू करोगे, एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामाइन नूं बंद करोगे तो प्रॉब्लम तुहाडी वध जानी आ, वो तुहानूं झेलनी पैनी आ। बट वो 5-10 दिन ज़्यादा आऊगी, फिर घटती घटन लग जू और कोर्स तो बाद तुसीं लंबे टाइम लिए ठीक रहोगे जां कंपैरेटिवली घट बीमार होवोगे। और दोस्तों एक चीज़ होर समझनी आ, इहदे नाल तुसीं परमानेंटली ठीक तो हो जाओगे
बट परमानेंटली जिहड़ा ठीक होना है वो की हुंदा है, जिहड़ी प्रॉब्लम इन्ने सालों तो चलती आ रही आ, बार बार मैडिसन लैनी पैंदी आ, वो चीज़ बंद हो जू। बट जिहड़ी प्रॉब्लम सीजनली आ जां मौसम के हिसाब नाल हुंदी आ, उहनूं आपां नहीं रोक सकते। वो साल 'च 2 बार होवे 4 बार होवे, उदों तुसीं अपने फैमिली डॉक्टर तो मैडिसन लै सकते हैं। सो दोस्तों बहुत ही वधिया एक प्रोसीजर है, नैचुरल है, कोई साइड इफैक्ट नहीं है और वड्डी गल आ कोई परहेज नहीं है और लंबे टाइम लिए तुसीं ठीक हो सकते हैं। सो दोस्तों आपां नैक्सट वीडियो दे विच फिर गल करांगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।